जय माई की। कैसे आप लोग। आज मैं बताना चाहूँगी आपको अपनी कोलियस की कटिंग। ये कटिंग मैंने 15 दिनों पहले लगाई थी और देखिए ये कटिंग सक्सेसफुल हो चुकी हैं। इन कटिंग्स में से नई नई लीव्स आनी स्टार्ट हो चुकी हैं और रूट भी आने लगी है। देखिए कोलियस की कटिंग को हम मिट्टी में भी बड़ी आसानी से लगा सकते हैं और इसे हम पानी में भी बड़ी आसानी से लगा सकते हैं। दोनों में बड़ी अच्छी से